खून से दीन का चिराग जलाया साद हुसैन ने, अच्छा रस्म वफा निभाया साद हुसैन ने। खुद को तो पानी की एक बूंद भी मैसर ना हुई, खुद को तो पानी की एक बूंद भी मैसर ना हुई, मरीद के को खून से नहलाया साद हुसैन ने। ऐसी वफा भला कौन करेगा इस सारे जहां में, गोली खाने के बाद भी सर न झुकाया साद हुसैन ने। अमीरुल मुजाहिदीन दी पूरी आल ते लखां सलाम हो।